10वां असूल, फ़ोन पर मारूफ घंटी लगवाएं। मारूफ घंटी, गैर मारूफ नहीं। मारूफ से मुराद एक इतनी हो कि अगर वो नमाज में बजे तो आपको बाद में शर्मिंदगी ना हो जब सारे आपकी तरफ देख रहे हो कि वहाँ पे कोई गाना लगाया हुआ हो, वहाँ पर कोई तेज़ म्यूज़िक लगाई है। और हमारी कौम ना एक दिमाग, अर्तगल चल रहा है तो अर्तगल की टूनें वो तलवारों की लगाई हुई होती हैं, कभी वो सहाबा के नगमे लगाए हैं, कुरान पाक की तलावत लगाई हुई। कुरान पाक की तलावत को घंटी के तौर पे इस्तेमाल करना ये जायज़ नहीं है अपनी, क्योंकि कुरान पाक की तलावत अल्लाह के ज़िक्र के लिए, तुम्हें जगाने के लिए नहीं कि फ़ोन सुन लो उठ कर तुम्हारे, तो ये कुरान पाक का गलत इस्तेमाल है। कुरान पाक की तलावत को घंटी के तौर पे इस्तेमाल करना, मोबाइल में या रिंग टोन के तौर पे इस्तेमाल करना ये जायज़ नहीं है। तो आप इसलिए कोई ऐसी तलावत नात, आप वाशरूम में हैं, आप बैठे हैं, आपकी घंटी बंद करनी इजाज़त नहीं रही और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद शरीफ की आपने टोन लगाई हो, किसी ने कॉल कर दी, बाहर वाले को तो नहीं पता आप इस वक्त बैतुल खाला में हैं, बैतुल खला में हैं, तो अब किसी को तो नहीं पता आप किस घर में है ना, तो बैतुल खला में है या बैतुल खाला में, तो अब तो घंटी तो बजेगी। जब घंटी बजी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक नाम वाशरूम में बुलंद किया आपने, उस नाम की बेअदबी की। तलावत लगाई है तो तलावत की बेअदबी की, नज़म लगाई तो नज़म की बेअदबी की। तो घंटी सादा लगाएं, जैसे आप बेल डोर बेल होती है ना दरवाजे के उस हाल लगी हुई, सादा घंटी लगाएं और इतनी ऊंची ना लगाएं कि जो है ना वो दिल का मरीज़ आपके पास कोई खड़ा ना सके। इतनी हो कि आपको सिर्फ इत्तला हो फ़ोन आपका आ रहा है, महल्ले वालों का नहीं, ठीक है ना। फ़ोन ये आपका है, आपके महल्ले का नहीं कि पूरे इलाके में आवाज़ गूंज रही है कि हज़रत का फ़ोन आया हुआ है, ऐसे नहीं है। नमाज में भी अगर घंटी खुली रह जाए तो इतनी हो कम से कम आपकी और आपके साथ वाले की नमाज ख़राब हो, इमाम को सलाम फेर करना कहना पड़े कि अपना फ़ोन बंद करो भाई, फ़ोन बंद करो, ऐसा ना हो। उमूमन नमाज में लोग भूल जाते हैं, तो ये फ़ोन की घंटी हमेशा सिंपल, सादा, हल्की आवाज़ में रखें जो सिर्फ आपकी ज़ात तक महदूद हो, दूसरों के लिए दर्द सर न बने।